सैया जी दिलवा मांगेला गमछा बिछाई की, सैया जी दिलवा मांगेला गमछा बिछाई की। दोस्तों ये गाना मेरा कैसा लगा आप लोग एक छोटा सा कमेंट करना। दोस्तों मैं गाना नहीं गा रही हूँ, क्योंकि अभी एक शॉर्ट वीडियो बनाई है, ये बहुत पुराना गाना है। तो आप लोग ये बताना कि ये किस गाना की हीरो है, तो आप लोग जरूर से जरूर कमेंट करके बताना हीरोइन है कौन। तो आप लोग मेरा गाना कैसा लगा। मैं गाना तो गाती नहीं हूँ, क्योंकि ऐसे मेरा दिल आए तो गाना गा दिया। तो आप लोग प्यार आशीर्वाद जरूर देना, और आप लोग छोटा सा कमेंट करना कि इस गाना पे कैसा आवाज़ मेरा है। तो आप लोग एक छोटा सा बताना। सैया जी दिलवा मांगेला गमछा बिछाई की। ठीक, बाय बाय।